आफ्टर हेयर ट्रांसप्लांट हिकअप्स। 1 से 2% केसेस में कई बार हेयर ट्रांसप्लांट के बाद हिचकी आना या हिकअप्स आते हैं। अभी क्यों आते हैं एग्जैक्ट इसका कारण नहीं पता, लेकिन जब एनेस्थेशिया दिया जाता है तब कुछ ऐसी नर्व्स स्टिमुलेट हो जाती है जो हमारी फ्रेनिक नर्व जो डायफ्राम को सप्लाई करती है वो स्टिमुलेट हो जाते हैं और उस वजह से ये हिकअप्स आने लगते हैं। यह बहुत परेशान करते हैं, इसलिए यदि हिकअप्स आना चालू हो जाए तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, वो आपको मेडिसिन देंगे और आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं।